और बताओ, तुमने आज कुछ खाया? हाँ, मैंने मस्त सुबह लस्सी के साथ 2 पराठे पेल दिए और दोपहर में मैंने मस्त पनीर बना था, वो खा के आ गया, लपेट के आ गया सारा का सारा, मजा आ गया। और तूने कुछ खाया? हाँ, मैंने एक बिस्किट खाया। चल बिस्किट का पैकेट। नहीं, एक बिस्किट। एक बिस्किट। और उसके बाद मैंने एक एप्पल खाया। चल एक एप्पल, ठीक है। नहीं, स्लाइस। एक एप्पल का स्लाइस। अबे तो जिंदा कैसे है?